हर हर महादेव दोस्तों, कैसे आप सभी। उम्मीद करता हूँ सभी ठीक होंगे, मैं भी एकदम ठीक हूँ। तो दोस्तों आज दूसरा दिन है किरतपुर साहिब में। बारिश बड़ी ज़ोरदार लगी हुई है और गाड़ी खाली होने का कोई पता ही नहीं है, होगी आज भी या नहीं। और आए थे हम ढाबे की तरफ, मैं क्या चाय पी लेते हैं। और भाई भी आए मेरे साथ, देखो भाई हो रहे। और अब देखते हैं क्या सिस्टम बनता है, होगी खाली तो ठीक है, नहीं तो आज का दिन भी यहीं पे ही गया। तो दोस्तों गाड़ी खाली करने के लिए लगा दी है और मैं क्या तब तक खाना ही बना लेते हैं। तो हमारी तैयारी है खाना बनाने की। भाई चावल ताल रहे और अब खाना बनाते हैं। देखते हैं, आज सोच रहा हूँ दाल बनाता हूँ, दले मांस। तेल पकड़ा और भाई तो गाइस खाना अपना तैयार है, दले मांस और चावल भी तैयार है। और अब डालेंगे और खाएंगे बढ़िया। तो गाइस खाना हमारा तैयार है और खाना हमने शुरू कर दिया है। तो गाइस ये ट्रक लाइफ। तो दोस्तों गाड़ी खाली करने के बाद मैं चल पड़ा हूँ किरतपुर से कांडला की तरफ।